सो गाइज आज हमारे बर्ड यहाँ ऊपर बैठे हुए थे बहुत सारे, और बहुत सारे बर्ड यहाँ नीचे खाना ढूंढ रहे थे। तो ये चाह रहे थे हम इनको कुछ अच्छा सा फूड खाने को दें। तो आज हम अपने बर्ड्स को बहुत अच्छी चीज़ देने वाले हैं दोस्तों। तो हम देते हैं, ये दो बर्तन के अंदर देख सकते हैं यहाँ पर अलग अलग फूड। एक बर्तन के अंदर यहाँ पर गेहूँ है और दूसरे बर्तन के अंदर चावल है। चावल वाले बर्तन के अंदर बहुत ज़्यादा अटैक हुआ पड़ा हुआ है और गेहूं वाले बर्तन को बिल्कुल ये देख भी नहीं रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो काफ़ी दोस्त कहेंगे कि गेहूं नहीं खाते हैं क्या, बट ऐसा नहीं है दोस्तों, गेहूं भी खाते हैं, पर इनको गेहूं से ज़्यादा चावल पसंद है, जो कि बॉइल्ड राइस होता है बिना नमक का। आपको ये भी खिलाना है बॉइल्ड राइस बिना नमक वाला। और एक चीज़ और बताता हूँ दोस्तों, ज़्यादा नहीं खिलाना है, हफ्ते में खिलाना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा 1 बार तक के। गेहूँ आप लगभग 4-5 बार तक दे सकते हैं, कोई दिक्कत वाला इशू या बात नहीं है दोस्तों।